एक पुराने बाग में कबूतरों का झुंड रहता था। हर रोज एक चालाक लोमड़ी उनका बच्चा उठा ले जाती। माएं रोती, मगर कोई सुनने वाला नहीं था। एक दिन लोमड़ी में एक माँ कबूतर को मार डाला। मरते हुए उसने बस इतना कहा, मेरे बच्चों को बचा लेना। उस रात कबूतरों ने चुपचाप दाने फैलाए। लोमड़ी लालच में आई और पुराने कुएं में गिर गई। सुबह भाग फिर महक उठा। नए बच्चे पर फैलाने लगे और एक सबक रह गया, जुल्म सहना सब्र है।